بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام اسٹیج پر رونق افروز نہایت ہی معزز معطر اور علاقے کے معتبر علماء کرام دانشوران عظام سیاسی قائدین اور رہنما اور بہت ہی معزز اور محترم و معطر سامعین عظام دینتی کی سرزمین علم و ادب کی سرزمین ہے یہاں بہت پہلے سے تعلیم کے لیے ادارے قائم ہیں جس کی برکات کا احساس ہوتا ہے آج پہلی بار میری حاضری یہاں ہوئی ہے سنگ بنیاد کا موقع ہے مسجد کی تعمیر کا پروگرام ہے ظاہر ہے کہ یہ ایک بابرکت موقع ہے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی شانہ ہماری اور آپ سب کی اس حاضری کو بے حد قبول فرمائیں گرمی شدید ہے اور آپ حضرات کافی دیر سے منتظر ہیں اس لیے کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کہنی ہے اصل تو سنگ بنیاد رکھ کر دعا کر دینا میرا ارادہ تھا لیکن احباب کی خواہش بھی کہ چند منٹ کچھ عرض بھی کر دیں اس لیے بہت ہی اختصار کے ساتھ مجھے دو باتیں عرض کرنی ہیں پہلی بات کہ مسجد کی تعمیر کا جو مسئلہ ہے ابھی آپ نے سنا کہ مسجد کی تعمیر کرنے والے کی قرآن مجید ان کے ایمان کی شہادت کہ وہ شخص مومن ہے مومن ہی مسجد کی تعمیر ایمان والا مسجد کی تعمیر لیکن اس مسجد کی تعمیر میں اینٹ اور گارے سے تعمیر بنیاد نہیں ہے اور یہ مقصد نہیں ہے کہ جو لوگ اینٹ لگا رہے ہیں اور تعمیر کر رہے ہیں صرف یہی اس کی مراد ہے بلکہ مسجد کی تعمیر کا مطلب یہ ہے کہ مسجد کو آباد رکھا جائے اور مسجد میں نمازی آئیں مسجد کے جو مقاصد اور مسجد کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کی تکمیل کی جائے اسی بنیاد پر شاعر مشرق علامہ اقبال نے کہا تھا کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بچ نہ سکا مسجد بنا دینا یہ آخری منزل نہیں جس طرح مسجد کی تعمیر اینٹ اور گارے سے یہ بنیادی مقصد ہے اسی طرح اس سے بھی کہیں عظیم مقصد یہ ہے کہ مسجد آباد ہو اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونے والوں سے اس کا عظیم مقصد ہے کہ مسجد میں اللہ کے سامنے توبہ استغفار کرنے والا اپنی پیشانیوں کو رگڑ رہا ہو مسجد کا ایک بنیادی مقصد ہے کہ مسجد کے اندر اللہ کے سامنے آدمی سرب سجود ہو رہا ہو مسجد میں نماز پڑھی جا رہی ہو مسجد میں تلاوت قرآن کا اہتمام کیا جا رہا ہو مسجد میں تفسیر قرآن کی مجلس سجائی جا رہی ہو مجلس میں دعوت و تبلیغ کی محفل لگائی جا رہی ہو مسجد کے اندر تمام اقوام و ملل کے لیے
सोचा जा रहा हो, उसके लिए गौर व फिक्र किया जा रहा हो। मस्जिद एक मरकज है जिस मरकज के अंदर बैठकर सारे फैसले होते हैं और जहां बैठकर पार्लियामेंट भी चलता है, वहीं बैठकर खानकाह भी चलती है, वहीं बैठकर इदारे और मदरसे और मकातिब की शक्ल में कुरान मजीद की तालीम के इहया के प्रोग्राम भी चलते हैं और उसी मस्जिद में बैठकर तआला शानहु के दरबार में कुर्ब और अल्लाह से ताल्लुक भी जोड़ा और अल्लाह से रिश्ते को मुस्तहकम और मजबूत भी किया जाता है। गोया कि मस्जिद का एक काम नहीं है जो हमारे यहाँ राइज है कि लोग आए और बड़ी दौड़ भाग के नमाज पढ़े और चले गए और 24 घंटा मस्जिद खाली है और इतनी बड़ी इमारत बेकार जा रही है। मस्जिद का एक तसव्वुर इस्लाम में नहीं, इसलिए हमें तामीर के साथ साथ उन मकासिद और उन तकाजों को भी सामने रखना है कि उन तकाजों और मस्जिद के उन मकासिद की तकमील के लिए क्या असबाब इख्तियार कर सकते हैं और क्या राय हो सकती हैं, हमें इसको भी देखना है। इसका मतलब ये नहीं है कि मस्जिद की तामीर कोई आसान बात है, बल्कि मस्जिद की तामीर के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी फजीलत सुनाई कि अगर आदमी अल्लाह के लिए मस्जिद तामीर करता है तो अल्लाह उसके लिए जन्नत महल तामीर फरमाता, लेकिन कैद लगा दी कि अल्लाह के लिए, यानी अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह की बंदगी के लिए, अल्लाह के अहकाम की तामील के लिए, अल्लाह के बंदों को नमाजों की सहूलत, तो इसके लिए जाहिर है यहाँ बैठ कर गुराबा और फकरा यतामा मसाकीन बेवाओं का ख्याल किया जा सके, यहाँ बैठ कर अपनी कौम की तरक्की का निसाब बनाया जा सके और उसका मंसूबा और खाका तैयार किया जा सके, यहाँ बैठकर इस मुल्क में जहाँ सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि मुख्तलिफ कौमें बसती हैं, ऐसी आबादी के अंदर मस्जिद की जिम्मेदारी है कि वहाँ बैठकर मजहबी इकाइयों की मुनाफरत और नफरत और अदावत के माहौल को खत्म करने के असबाब इख्तियार किए जाए। ये सारी जिम्मेदारी मस्जिद की थी और जो बानी है मस्जिद के खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी से यही पैगाम दिया है और यही सबक सारे आलम को सिखाया है। इसलिए हमें उन असबाब को याद करना चाहिए और उन असबाब को यहाँ ताजा और मुस्तैजर रखकर मस्जिद की बुनियाद रखनी चाहिए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ मोहतरम जनाब बदरुद्दुजा साहब और उनके तमाम अहबाब और रफका और उनके तमाम वो लोग कि जिन्होंने मस्जिद के लिए जमीन दी है और जो मस्जिद की तामीर के लिए हिस्सा ले रहे हैं, जो इसमें मामूली सा भी हिस्सा जानी माली किसी भी अंदाज का ले रहे हैं, उन तमाम को मुबारकबाद भी पेश करता हूं और अर्ज करता हूं कि ये मौका वाकयातन सबक हासिल करने का है हमारे और आप सब के लिए कि हम उस मुबारकबाद से ये सबक लें कि हमें भी अल्लाह ने अगर गुंजाइश दी है और जरूरत है तो हमें भी मस्जिद तामीर करनी चाहिए, हमें भी उसमें हिस्सा लेना चाहिए, हमें भी उसको फरोग देना चाहिए, हमें भी मसाजिद के कामों में आगे बढ़ चढ़ कर तरक्की के लिए हमें सोचना चाहिए और उसके लिए हमें हर तरह से उसके लिए मदद करनी चाहिए। इसका एक सबक भी हमें यहाँ से लेकर जाना चाहिए। बहरहाल जो लोग मस्जिद तामीर कर रहे हैं, याद रखिए अल्लाह की रजा के लिए मस्जिद तामीर करें तो जाहिर है कि दुनिया भी कामयाब और आखिरत भी कामरान और बामुराद हो जाएगी। मस्जिद की तामीर में एक चीज जहन में रहनी चाहिए कि जो आदमी मस्जिद की तामीर करता है और उसके असबाब इख्तियार करता है और उसमें तआवुन करता है, अल्लाह ताला का एक बड़ा अजीब निजाम है कि अल्लाह ताला उनकी नस्लों को कयामत तक के लिए ईमान के एतबार से महफूज फरमा देते हैं। और याद नहीं, अगर आप देखेंगे तो खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस नस्ल से ताल्लुक है और जिस खानवादे से आपका रिश्ता है उसे कितना हजरत इब्राहिम अलैहि सलातो व तस्लीम का खानवादा, और ऊपर जाइए तो जाहिर है सबका रिश्ता हजरत आदम अलैहि सलाम से मिल जाता। हजरत आदम अलैहि सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर की, खाने काबा की तामीर की, अल्लाह ने उनकी नस्ल को चलाया, जाहिर उनकी नस्ल को तो चलाना ही था, दुनिया चलानी थी, लेकिन आगे जब आप देखेंगे तो अंबिया की नस्लें ही बढ़ती चली और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद तो आपने देखा ये सिलसिला किस अंदाज पर चला। इस पूरे खानदान में हजरत इब्राहिम से लेकर सरकार दो जहां
महबूब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस तक शिर्क और कुफ्र से इस खानवादे को पाक कर दिया, उनके ईमान की हिफाजत फरमाई और यहाँ तक सिलसिला पहुँचाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ग्रामी है। फिर आपका ये सिलसिला कयामत तक के लिए। तो जब आदमी मस्जिद तामीर करता है, वही इब्राहिम बैतुल्लाह की तामीर कर रहे हैं और वही इस्माइल आप देखिए कि मजदूरी का काम कर रहे हैं अपने बाप के साथ और ईंटें उठाकर पत्थर उठाकर गारे उठाकर उन्हें दे रहे हैं। इसी अंदाज अल्लाह ने उनकी नस्ल को कयामत तक के लिए महफूज फरमा दिया। तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ उन तमाम अहबाब रफका को जिन्होंने इस अजीम कारनामे के लिए अपने आप को तैयार किया और इतनी बड़ी उन्होंने कुर्बानी पेश की है। अल्लाह ताला उनके इस इसार को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला उनकी नस्लों में कयामत तक उनकी नस्लों के ईमान की हिफाजत फरमाए। याद रखिए दूसरी बात जो मुझे अर्ज करनी है वो ये कि आज हम और आप जिन हालात से दो चार हैं और जिनसे गुजर रहे हैं, ऐसे मुश्किल हालात में हमें बेदार रहना चाहिए, हमें चौकन्ना रहना चाहिए, हमें अपनी गफलत की चादर फेंक कर अहवाल पर नजर रखनी चाहिए। याद रखिए अभी मुल्क में कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 आई है। इस कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 में इस बात की वजाहत है कि हर 3 साल के बच्चे का स्कूल जाना लाजिम होगा। कोई बच्चा घर में नहीं रह सकता है कि जो फुल डे पूरे वक्त के लिए वो किसी मकतब में पढ़ने जाए या किसी मदरसे में पढ़ने जाए या वो किसी हॉस्टल में हिफ्ज़ कुरान करने के लिए मुकीम हो जाए, इन सब की कोई गुंजाइश उसमें नहीं है। जाहिर अकलियतों की तालीम का कौमी तालीमी पॉलिसी में कहीं तज़किरा नहीं है, न किसी मदरसे का तज़किरा किया गया है, यानी न अच्छाई के साथ न बुराई के साथ जिक्र ही नहीं, खामोश है कौमी तालीमी पॉलिसी 2020। अब ऐसी सूरत में आप ये नहीं कह सकते हैं कि हम जोश और जज्बे के साथ इसकी मुखालफत करेंगे, इसको सोच भी नहीं सकते। ये वो मुरतब निजाम गवर्नमेंट ने लाया है कि जिस निजाम को नाफिज होना है और जिसके निजाम के नफाज की तरफ हुकूमत बड़ी तेजी से आगे बढ़ रही, और ये वो निजाम है जो आज से नहीं 50 साल से या 70 साल 80 साल और सैकड़ों साल से बाद यूरोप और अमेरिका और दूसरे ममालिक में पहले से ये निजाम राइज। इसलिए हमें सोचना ये पड़ेगा कि अगर हम अपने बच्चों को दीन की तालीम देना चाहते हैं, अगर अपने बच्चों को कुरान की तालीम देना चाहते हैं, अगर अपने बच्चों को ईमानदार रखना चाहते हैं और उसको मुसलमान बाकी रखना चाहते हैं, जो हमारी और आप सबकी जिम्मेदारी है, तो जाहिर है कि उसके लिए गौर ये करना पड़ेगा कि मुतबादिल तालीम का निजाम बनाना पड़ेगा। उसकी सूरत ये होगी कि आपको मकातिब का निजाम बनाना पड़ेगा, सुबह और शाम का, सबाही मसाई जिसे कहते हैं, आपको इसके लिए सुबह शाम के मकतब का हर मस्जिद में निजाम करना होगा और ये जाल बिछाना होगा। इसलिए कि हुकूमत इस बात की तलाशी लेगी कि कोई ऐसा बच्चा है जो स्कूल नहीं आ रहा है तो उसके माँ बाप गिरफ्तार किए जाएंगे और जेल भेजे जाएंगे। ऐसी सूरत में यानी आपको इख्तियार नहीं दिया जाएगा बल्कि लाजिम होगी ये तालीम। इस वजह से उसका सिर्फ एक ही रास्ता, और आप ये न समझें कि कोई जबर और इकराह है या कोई बड़ा मसला हो रहा। मैंने इसलिए कहा कि यह नमूना और आइडियल पहले से दुनिया के अक्सर मुल्कों में इसी तरह आई है। क्या वह लोग दीन की तालीम से बेबहरा और गाफिल है? नहीं, वहां भी हुफाज पैदा हो रहे हैं, पुर्रा पैदा हो रहे हैं, उलमा और मुफ्तियान पैदा हो रहे हैं, वहां भी दीन के मुहाफिज और इस्लाम के पासवान तैयार हो रहे हैं। उसका रास्ता असल यह है कि वहां सुबह शाम का मकतब का निजाम मजबूत है, स्कूल के औकात के अलावा। स्कूल तो उन्हें जाना ही है और जाना ही चाहिए, लेकिन उसके अलावा ये चीजें तैयार करनी पड़ेंगी। जाहिर है जो बड़े मदारिस हैं इस वक्त मुल्क में, उनके लिए मसाइल पैदा होंगे, हालात आएंगे, जाहिर है उनको भी सोचना पड़ेगा इस सिलसिले में, और बड़े पैमाने पर इस पर सोचा और गौर फिक्र किया जा रहा है उसकी मुतबादिल क्या सूरत लाई जाए। लेकिन कम अज कम गाँव देहात में और ऐसी देही आबादियों में जहाँ बड़े मदारिस इस मैयार के नहीं है, उनको फौरी तौर पर इसका मुतबादिल तलाश करना पड़ेगा कि अगर अपनी नस्ल के और अपने आने वाले बच्चों के लिए उनके ईमान का अगर तहफ्फुज करना है, उसके लिए यही एक राह है कि सुबह शाम का मकतब तमाम मस्जिद में लाजिम कर दिया जाए और उसकी तरतीब बनाई जाए इस अंदाज पर कि वो मकातिब मैयारी हो, तालीम मैयारी हो, उसके असाज़ा मैयारी हो और खुद कफील अंदाज के मकातिब बनाए जाए,
हर बच्चे से एक फीस ली जाए मामूली और इसके जरिए से खुद उसका निजाम चलता रहे, तो जाहिर है कि इसके लिए बड़ा अच्छा निजाम होगा। हजरत अमीर शरीयत हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद वली साहब रहमानी रहमतुल्लाह अलैह ने आज से 5 महीना कबल मुझसे ये बात अर्ज की थी कि इसका क्या निजाम होगा। मैंने एक पूरा खाका मरतब फरमा कर हजरत की खिदमत में पेश किया था कि पूरे बिहार उड़ीसा झारखंड में कम अज कम हर गांव के अंदर, जो गांव जितना बड़ा है जैसी आबादी है, हर जितनी मसाजिद है हर मस्जिद में इन मकातिब का निजाम होना चाहिए। तो मैंने एक तफसीली खाका उसका तैयार किया है, जो लोग मकातिब कायम करना चाहते हैं और इस लाइन से आगे बढ़ना चाहते हैं मुझसे राब्ता करके वो खाका मुझसे ले सकते हैं, ताकि इस निजाम को आगे बढ़ाया जा सके। इस मौजू पर हमें पहले से बड़ी तेजी के साथ गौर करना होगा और जो लोग भी उम्मत मुस्लिमा के लिए दर्दमंद हैं, फिक्रमंद हैं, उनको इस पहलू पर भी सोचना पड़ेगा और बड़ी तेजी के साथ। इसी तरह दूसरी चीज, इस वक्त इस बात की जरूरत है कि जब स्कूलों में पढ़ना लाजिम है, जरा गौर से समझ लीजिए, और लाजिम है हुकूमत की तरफ से, तो क्या हम अपने स्कूल ऐसे नहीं बना सकते हैं CBSE तर्ज के जो इस्लामी तर्ज पर हो? उसमें आप अपने निसाब भी, दीनियात भी रख सकते हैं इजाफी तरीके पर। आपको किसी ने पाबंद नहीं किया कि हॉस्टल में आप नमाज की तालीम करें, नमाज की तरबियत करें, कुरान मजीद की तालीम दें, अपने माहौल में उनको दीन की तालीम दें। हुकूमत तो कहती है कि आप फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ क्लास करके उसे मैट्रिक इंटर कराइए, इसी लाइन से चलना है। CBSE तर्ज के स्कूल आप बनाइए, उसमें लड़कों के लिए अलग बनाइए, लड़कियों के लिए अलग बनाइए, 2 एकड़ जमीन हो और उसमें ये सिस्टम अगर हो जाए, हर जगह बड़ी तेजी के साथ भी हो सकती है। हमारे शरिया ने हर जिले के अंदर एक CBSE स्कूल के निजाम का फैसला किया है, लेकिन जाहिर है कि ये तो हमारे शरिया करेगी, इसके अलावा भी हमें चाहिए कि और स्कूलों को ऐसे जो साहब सरवत हैं खास तौर पर, उन्हें चाहिए कि वो दौलत जमा कम करें और उन्हें चाहिए कि बिल्डिंगें और बंगले और 10-20 शहरों में 10-20 फ्लैट खरीद कर छोड़ देने से जाहिर इसका कोई फायदा नहीं, जायदादों के बढ़ाने से ये यहीं रह जाएगा और आप चले जाएंगे, अगली नस्ल मौज मस्ती में आपकी कब्र में भी सामान भेजती रहेगी। इस वजह से अल्लाह इन सबसे महफूज रखे। बेहतर यह है कि अपनी जिंदगी में अपनी दौलत, अपने सरवत, अपनी सलाहियत, अपनी फिक्र को तालीम के मैदान पर खर्च कीजिए और आप किस सिमत में उसको ले जा सकते हैं उसको कीजिए। यही काम आपका आपके चले जाने के बाद दुनिया में भी बतौर यादगार रखा जाएगा और आखिरत में भी यही चीजें आपके काम आने वाली हैं। इसलिए मैं इशारा करूंगा कि आप हजरात स्कूलों की तरफ, कॉलेजों की तरफ, दीनी तर्ज पर इसके क्याम की तरफ तेजी के साथ गौर कीजिए, इसलिए कि वो वक्त ना आ जाए कि जब आप क्याम की कोशिशें करें फिर उस वक्त आप इसे न कर सकें। इसलिए आप इन चीजों की तरफ भी मुतवज्जे होंगे। आज सेहत के मैदान में भी जरूरत है। मैंने इरादा ये किया है कि हमारे शरिया के प्लेटफॉर्म से हर जिले के अंदर कम अज कम एक एक हॉस्पिटल बने, जो हमारे बिहार, झारखंड, उड़ीसा के जितने अजला हैं, सेहत के मैदान में भी हमारा काम होना चाहिए और इसकी कोशिश होनी चाहिए। इसी अंदाज पर अभी फौरी तौर पर मैंने ये कहा है और ये इरादा है कि कम अज कम जितने दारुल कजा हमारे चल रहे हैं इस वक्त बिहार, उड़ीसा, झारखंड में 67 दारुल कजा, 67 दारुल कजा चल रहे हैं, इनमें से तकरीबन हर एक के पास, अक्सर के पास अपनी इमारत है। जहां कम अज कम अपनी इमारतें हैं वहां बड़ी आसानी से उसी दारुल कजा की बिल्डिंग में अगर दारुल शिफा के नाम से एक छोटा सा हॉस्पिटल ही 2-3 कमरे में शुरू करना चाहें तो बगैर किसी तैयारी के डॉक्टर्स भी मिल जाएंगे, दवा भी फ्री की मिल जाएगी। जाहिर वो गरीब तबका जिसे लूटा जा रहा है और डॉक्टर जिसकी जेब को खाली करते हैं कि बेचारे उसी डर से ही मर जाता है। जब मैं सुनता हूँ कि एक बार पूर्णिया जाने से 5,000 रूपये खर्च होगा तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि 5,000 रूपये के बाद उस बेचारे गरीब के पास क्या रह जाए, क्या करेगा? इलाज इतना महंगा हो गया और डॉक्टरों ने जो रवैया इख्तियार किया कारोबार का, वो भी आप जानते हैं। जाहिर इस मैदान में भी काम कीजिए। जाहिर है हॉस्पिटल मैंने एक बनाने का इरादा किया, दारुल कजा में हॉस्पिटल पूरे बिहार, उड़ीसा, झारखंड में छोटे पैमाने का मुख्तसर सा, ताकि वो गरीब लोग 10 रूपये की पर्ची कटाकर कम अज कम इलाज का करा सकें और जिनके पास कुछ नहीं है
इब्तदाई स्टेप पर तो कम से कम उनका कुछ हो सके, इसके लिए कोई मुनासिब मशवरा तो हो सके, डॉक्टर के 500 रुपए की फीस से तो बच सके, कम से कम मामूली नजला बुखार खांसी पेट दर्द सर दर्द की दवा तो वो 10 रुपए में ले सके, कम से कम इब्तदाई चीजें ये हो सके। और पटने में खुद मौलाना सज्जाद मेमोरियल हॉस्पिटल हमारा ऑलरेडी मौजूद है, बड़े मसाइल हो तो वहां भी रेफर कर सकते हैं और ये चीजें हो सकती हैं। और जब हर जिले में हॉस्पिटल होगा बड़े पैमाने का तो मजीद इससे सहूलत होगी। लेकिन आप हजरात के लिए भी अलग से पैगाम है कि आप हजरात भी जिन्हें अल्लाह ने सलाहियत दी है दौलत दी है उन्हें इस मैदान में भी आना चाहिए। और बड़ा आसान है, मुश्किल रास्ता नहीं है। जिन्हें मालूमात न हो, जो लोग इस मैदान के हैं या खुद मुझसे भी मालूम कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं रहनुमाई के लिए भी हमारे शरिया की प्लेटफॉर्म से इसके लिए तैयार हूँ। बहरहाल इस वक्त मौका नहीं कि किसी तफसील की तरफ मैं जाऊं, मुझे अर्ज करना था कि आप कौम और मिल्लत के दर्दमंद बनकर रहिए, मुखलिस बनकर रहिए, दूसरों पर निगाहें न उठाइए बल्कि अपने सुधारने, अपने संवारने, अपने में इंकलाब पैदा करने, अपने को बेहतर और अपने समाज को सुधारने के लिए हम सबको कोशा रहना चाहिए। दुआ फरमाए कि अब ताला शानहु इस संग बुनियाद के इस इजलास के मौके पर जो हम और आप जमा हैं, हम सब के जमा होने को बेहद कबूल फरमाए। यहाँ बहुत से अहम हजरात तशरीफ फरमा है, उलमा भी, मुफ्तियान भी, दानिश्वरान भी, हमारे साबित एमएलए जाकिर अनवर साहब भी यहाँ तशरीफ फरमा है, इन भी समाजी मिल्ली कामों में बहुत पेश पेश रहते हैं माशाल्लाह। मैं उनसे भी इंशाल्लाह दरख्वास्त करूंगा कि वो भी सिमत में अगर कुछ तरक्की के लिए और इस सिमत में कुछ कौम को आगे बढ़ाने के लिए कुछ कर सकते हो उन्हें भी करना चाहिए। अल्लाह ने बड़ी सलाहियत भी दी, फिक्र भी, और वो कर भी रहे माशाल्लाह। इस मौके पर भी कई चीजें मैंने अखबारात के जरिए खबरों में देखी है, अल्लाह उन्हें भी जजाए खैर दे और हम सबको हौसला दे और इस कुरान को कबूल फरमाए। अब हम और आप सब मिलकर जिस जगह पर बुनियाद रखनी है वहाँ बुनियाद रख लें और उसके बाद एक ही साथ बैठकर दुआ कर लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग यहाँ से रवाना होंगे।